हेराल्ड ई बाइक आपके लिए लेके आया बिजनेस धमाका। दोस्तों अगर आप 100 स्कूटी लेते हो तो आपको मिलने वाली है टाटा पंच कार, और 300 स्कूटी लेने पर आपको मिलने वाली है थार रॉक, और 500 स्कूटी लेने पर आपको मिलने वाली है फॉर्च्यूनर। और दोस्तों अगर आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो 1 लाख में 5 स्कूटी के साथ आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। आपको 1 लाख में 5 स्कूटी मिलेंगी और साथ में आपको 20,000 रुपए के स्पेयर पार्ट्स मिलने वाले हैं। और अगर आप 20 स्कूटी से अगर आप काम करते हैं तो आपको टेक्नीशियन की सैलरी भी साथ में मिलने वाली है। तो दोस्तों अब जल्दी कीजिए, मौका मत चूकिए। नीचे नंबर चल रहे हैं, हमारा ऑफिस रहने वाला है दुहाई इंडस्ट्रियल गाजियाबाद में भी, और कॉर्पोरेट ऑफिस रहने वाला है वैशाली गाजियाबाद में। दोस्तों जल्दी से आइए और दुनिया पे छा जाइए।